نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا صَدَقَ اللَّهُ مَوْلَانَا الْعَظِيمُ معزز اساتذہ طلباء طالبات اور دنیا بھر کے سامعین و سامعات اور متعلمین مسترشدین اور متعلمات اور مسترشدات آپ کو کچھ نیتیں بتانا چاہتا ہوں جب آپ ہر مہینے اس مجلس کے لیے نکلیں تو کچھ نیتیں ہونی چاہیے کچھ اعمال ایسے ہوتے ہیں کہ ایک عمل میں ایک سے زائد نیتیں اس میں کی جاتی ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام نیتوں کا اجر اور ثواب بھی عطا فرماتا ہے اور ان نیتوں سے متعلق جو برکات اور فیوضات ہیں ان سب کا حصہ بھی اللہ پاک جمع فرما دیتا ہے۔ اس اجتماع میں آنا، اولاً تو یہ نیت کریں کہ یہ ختم الصلاۃ علی النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس ہے، اللہ رب العزت کے اس حکم کی تعمیل جاری رہتی ہے جس میں اس نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، کہ اللہ اور اس کے تمام فرشتے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر، نبی پر درود بھیجتے ہیں۔ اور پھر ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اے ایمان والو تم بھی میرے محبوب اور برگزیدہ نبی پر درود بھیجا کرو اور کثرت سے سلام بھیجا کرو۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے ایک ایسے عمل میں ہمیں شریک ہونے کی دعوت دی ہے، یہ حکم بھی بڑا عجیب حکم ہے۔ ہر حکم اللہ رب العزت کا منفرد ہوتا ہے، نماز پڑھو اقیم الصلاۃ، زکاۃ دیا کرو آتوا الزکاۃ، حج عمرہ کیا کرو اتم الحج والعمرہ، الغرض جو بھی حکم اللہ رب العزت قرآن میں دیتا ہے وہ بندوں کے لیے دیتا ہے۔ یہ ایک واحد حکم ہے جس میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ میں درود بھیجتا ہوں اور میرے ساتھ سارے ملائکہ بھی درود بھیجتے ہیں، سو میں چاہتا ہوں کہ ایمان والو تم بھی اس مبارک عمل میں میرے ساتھ اور فرشتوں کے ساتھ یعنی ہمارے ساتھ شریک ہو جاؤ۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے اس عمل کی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہ درود پاک بھیجنے کی اس سنت میں ہمیں شریک ہونے کی سعادت عطا فرمائی، اور یہ اس سلسلے کا ایک ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس کی نسبت ہی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس پر اور آپ کی بارگاہ اقدس میں درود و سلام کے ساتھ ہے، نسبت ہی آقا علیہ السلام پر درود کے ساتھ ہے۔ اور چونکہ درود پاک کے ساتھ نسبت ہے لہذا اس لحاظ سے یہ اجتماع فرشی بھی ہوتا ہے اور عرشی بھی ہوتا ہے۔ فرش پر آقا علیہ السلام کے امتی درود بھیج رہے ہیں اور آقا علیہ السلام کے درود پاک کے سلسلے سے یہ اجتماع منعقد ہو رہا ہے، تو یہ فرشی ہے۔ عرشی کیسے ہے؟ اوپر اللہ رب العزت بھیجتا ہے اور وہ ملائکتہ اور ملائکہ بھیجتے ہیں، تو وہاں بھی ایک ہجوم ہے، تو یہ ایک ہجوم اردی یعنی فرشی ہے، ایک ہجوم عرشی۔ تو گویا یہ اجتماع اپنی دو جہتیں رکھتا ہے، فرشی جہت بھی رکھتا ہے، عرشی جہت بھی رکھتا ہے۔ تو جو لوگ اس اجتماع میں شریک ہوں گے اللہ تبارک و تعالی آپ تصور نہیں کر سکتے کہ انہیں کس قدر اجر اور ثواب عطا فرمائے گا۔ اور پھر آدمی زمین پہ جو عمل کرتا ہے تنہا، تو اس کے اجر میں اللہ رب العزت بھی اس کا ذکر فرماتا ہے تنہا، لیکن جب آپ اجتماع کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی بھی پھر آپ کا ذکر اس عرش پر اجتماع کی شکل میں کرتا ہے۔
हदीस कुदसी में अल्लाह पाक ने फरमाया कि अगर आपने तुमने मुझे याद किया, और आका अलैहिस्सलाम पे दरूद पढ़ना हुजूर को याद करना भी है, अल्लाह को याद करना भी है, चूँकि आप दरूद की इब्तिदा ही अल्लाह के नाम से करते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद, ए अल्लाह, तो दरूद की इब्तिदा भी अल्लाह को पुकारने से होती है। तो अल्लाह का जिक्र और आका अलैहिस्सलाम का जिक्र दोनों बतमाम व कमाल इस अमल में शामिल। हदीस कुदसी में इरशाद फरमाया कि अगर तन्हा कोई करता है मुझे याद तो मैं भी तन्हा करता हूँ, और अगर यहाँ कोई इज्तिमा में करता है तो मैं उससे बेहतर इज्तिमा में अर्श पे जिक्र करता हूँ उसका। तो ये पहली नीयत ये किया करें कि हम एक ऐसे इज्तिमा के लिए घर से रवाना हो रहे हैं, वुज़ू करें, ताज़ा तैयारी करें, और जब आएँ तो ये नीयत करके आए। ख़त्म सलात अलन नबी की मजलिस में जा रहे हैं, और ये वो मजलिस है जो फ़र्श पर भी कायम है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी शान के मुताबिक अर्श पर भी अपने मलाइका और नेक अरवाह के अंदर इसको कायम कर रखा है। हर मजलिस खैर जो अल्लाह के ज़िक्र और अल्लाह के नबी के ज़िक्र पर मुनक़िद होती है, उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये शान अता करता है। और जो मजलिस सलात हो दरूद की, उसका तो मुकाबला भी दुनिया की कोई मजलिस नहीं कर सकती। ये एक नीयत किया करें। दूसरी नियत करें कि ये मजलिस इल्म है, आप अपने लिए इल्म हासिल करने और तरबियत पाने के लिए आ रहे हैं, आप हुसूल इल्म के लिए आ रहे हैं, तो ये रहलत है। रहलत कहते हैं सफ़र, और रहला फिल इल्म, ये दूसरी नियत किया करें कि हर महीने कोई मसरूफियत इस रात को ना रखें, मुकर्रर रख लें, इस रात को खाली रखें। ये आपकी दावत है मिन जानिबिल्लाह, ये दावत इलाहिया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लमू तस्लीमा, ये दावत इलाहिया है, अल्लाह की दावत है। आओ, मैंने भी मलाइका को बुला रखा है और मेरे साथ इज्तिमा में शरीक है मेरे महबूब पे दरूद पढ़ने में, तुम भी आओ, जमा हो, इज्तिमा करो, दरूद पढ़ो। आओ, फर्श अर्श पर दोनों मुकामात पर महफिल दरूद मुस्तफ़ा मुनक़िद करते हैं, तो आपकी दावत इलाहिया है। तलब इल्म के लिए निकलना ये भी अंबिया की सुन्नत है, सहाबा कराम की सुन्नत है, ताबईन अतबा ताबईन की सुन्नत है, अहले बैत अतहार की सुन्नत है, और औलिया किबार की सुन्नत है। तलब इल्म के लिए निकलना, ये ज़रूरी नहीं है, याद रखो कि तलब इल्म के लिए आप निकलें भाई आप 7 साल लगाएं, 5 साल लगाएं, 1 साल लगाएं, नहीं, एक रात के लिए निकलें, 1 घंटे के लिए निकलें, 1 साथ के लिए, चंद लम्हों के लिए निकलें। वो निकलना और आके बैठना इल्म को हासिल करने, सुनने और समझने की नियत से, ये रहलत फिल इल्म होगी। और तीसरा मैंने बताया, चंद सातों की शब्बेदारी है, अल्लाह का जिक्र और अल्लाह की याद के लिए जाना है, तो मजलिस जिक्र इलाही है। इन तीन चीज़ों को जमा कर लें, मजलिस सलात दरूद पाक की मजलिस, मजलिस इल्म तलब इल्म की मजलिस, और मजलिस जिक्र इलाही, इन तीन नियतों को हमेशा जमा कर लें अपने दिल के बर्तन में। तो आज मैं नुक्ता समझा रहा हूँ कि मसलन आप नियत करते हैं कि तलब इल्म के लिए निकल रहे हैं अपने घर से, तो क्या हासिल होगा, ये किस किस की सुन्नत है, इसकी क्या क्या बरकत है, इस अमल की क्या क्या अजमत है, क्या नसीब होगा, ये नुक्ता समझाता हूँ। और ये कल्चर होना चाहिए तहरीक मिनहाजुल कुरान की तमाम तंजीमात का, पूरी तहरीक का, तलब इल्म, इसके लिए ज़िंदा रहें, इसके लिए मरें। हर शख्स, ख़ा वो ज़्यादा पढ़ा हुआ है या नहीं भी पढ़ा हुआ, एक रात भी आके बैठ के आप जो सुन रहे हैं इसको समझ लें, ज़हन नशीन कर लें, दिलो दिमाग की तख्ती पर कुछ ना कुछ लिख लें, तो आप समा कर रहे हैं इल्म का, ये इल्म हासिल कर रहे हैं, और हुसूल इल्म के बाद आप पलट के वापस जाएंगे, इसका अजर क्या होगा। सही मुस्लिम में हदीस है, हदीस सही, और जामे तिरमजी ने भी इसको रिवायत किया, अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने रिवायत करते हैं, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मन साला का तरीकन यल्तमिसु फीही इल्मन सहलल्लाहु लहू तरीकन इलल जन्ना, कि जिस शख्स ने इल्म हासिल करने के लिए, इल्म तलाश करने के लिए, कि मैं जा रहा हूँ आज रात मिनहाजुल कुरान के मरकज़ पर, वहाँ आज मजलिसुल इल्म है, इल्म व तज़किया, मजलिसुल इल्म व तज़किया,
और वहां मजलिस ज़िक्र इलाही है। तीन नीयतें, आप निकल पड़े, मैं इस तलब के लिए निकल रहा हूं, आप इस हदीस नबवी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दायरे में आ गए, इल्म को तलाश करने हासिल करने के लिए निकल पड़ा। आकल सलाम ने फरमाया अल्लाह ताला उस शख्स के लिए जन्नत का रास्ता आसान फरमा देता है। और ये ऐसी किताब की हदीस नहीं है जिसमें माज ज़ईफ़ हदीसें बरकत आमाल की बरकत और फजीलत के लिए बयान कर दी गई हो, नहीं, ये हदीसें सही सही मुस्लिम की है। और हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वादा है जो शख्स तलब इल्म की नीयत से निकल पड़े, घर से नीयत कर ले, उस मोहल्ले से चले इधर आ जाए, एक शहर से दूसरे शहर आ जाए, बस में बैठे, साइकिल पे बैठे, मोटरसाइकिल पे बैठे, सफ़र करे, अल्लाह पाक ना तुम्हारे जिस्मों को देखता है ना तुम्हारे माल और दौलत को देखता है या क्या, वो तो सीधा उसकी नज़र तुम्हारे दिलों पर है और दिलों में नीयत क्या की है उस नीयत को देखता है बस। आपने दिल में नीयत की, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने देख ली कि ये मेरा बंदा आज तीन नीयतें लेके मेरी बारगाह में आ रहा है। और ये भी सुन लें, जहाँ आप जाके बैठे हैं बाबरकत अमल के लिए, इबादत के लिए, जिक्र के लिए, इल्म के लिए, दरूद पाक के लिए, वही अल्लाह की बारगाह है। ये भी सुन लें, अल्लाह की बारगाह वो भी कैद नहीं है उसकी बारगाह पर कि वो काबा शरीफ ही हो, काबतुल्लाह ही हो तो अल्लाह की बारगाह बनती है, नहीं, मस्जिद ही हो तो अल्लाह की बारगाह बनेगी, नहीं। आप जहां मुसल्ला बिछा के बैठ जाएं, चटाई बिछा के बैठ जाएं, जमीन के जिस खित्ते पर बैठ जाएं, अपने दिल को अल्लाह की तरफ रागिब करके, दिल और रूह को अल्लाह की तरफ झुकाकर और अल्लाह की तरफ अपनी नीयत का रुख करके जहां बैठ जाएं वही अल्लाह की बारगाह हो जाती है। कुरान मजीद में फरमाया वअइनमा तुबल्लू फसम वजहुल्लाह, जिधर चेहरा कर लो तो उधर ही अल्लाह का, जिस तरफ फिर जाओ उधर ही अल्लाह का चेहरा पाओगे। कुरान मजीद ने यह वाज़े कर दिया कि हर जगह मेरी बारगाह है, यानी बंदे की नीयत उस जगह को अल्लाह की बारगाह बना देती है कि जिस नीयत से वहां बैठा है वो अल्लाह की बारगाह है। इसलिए औलिया, बड़े बड़े अकाबिर औलिया अल्लाह जहां जाके रियाजत मुजादे करते तो वहां मस्जिद तो नहीं होती थी पहले। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने ये जो पतन था, पतन दरिया का पतन जिसको पाक पतन कहते, वहाँ आके डेरा लगाया तो कोई मस्जिद तो नहीं तलाश करके डेरा लगाया, मस्जिद तो बाद में बनती है जहाँ अल्लाह वाला बैठता है, वो तो ज़मीन की जगह बना ली। इस तरह तमाम औलिया, हुजूर दाता गंजबख्श अली हुजवेरी जब गजनी से यहाँ आए, हुजवेर से लाहौर में, तो यहाँ मस्जिद तो नहीं थी, ये तो दियार कुफ्र था, वो तो आगे एक जगह बैठ गए, लोग आने लग गए, तो अल्लाह का बंदा जहाँ बैठ जाता है वो अल्लाह की बारगाह हो जाती है, फिर मस्जिदें भी बन जाती हैं, फिर इदारे भी बन जाते हैं, मरकज़ भी बन जाते हैं। आप नुक्ता समझें, तो मैं ये इस मिसालों को बढ़ाना नहीं चाहता, आप समझ गए बात को, नुक्ता ये है। इसलिए आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया वजुइलत लियल अर्द तुहूरम व मस्जिदा, सारी ज़मीन मेरे लिए मस्जिद बना दी गई, सारी ज़मीन। अब ख्वाब गोशे दरूद के हाल में बैठे हैं, ये मस्जिद में बैठे हैं रूहानी माना में, बरकत के माना में, ख्वाब ऊपर छत पे बैठे या अल्लाह की बारगाह में बैठे, ख्वाब इत्तेदाद आपकी बढ़ जाए बाहर ग्राउंड में निकल जाए तो अल्लाह की बारगाह में बैठे हैं। तो अल्लाह की बारगाह याद रख लें, ईंटों ने, सरिये ने, सीमेंट ने, कॉन्ट्रैक्टर और बिल्डर ने तामीर खड़ी करके उसको अल्लाह की बारगाह नहीं बनाना, उसको अल्लाह की बारगाह आप लोगों के बैठने और नीयत ने बनाना है। जिस नीयत से आके आप बैठ गए वो अल्लाह की बारगाह हो गई। इसलिए अल्लाह बंदे के अंदर भी है बाहर भी है, हर सिमत अल्लाह ही अल्लाह है। कुल लिल्लाहिल मशरिक वल मगरिब, मशरिक मगरिब सब अल्लाह के हैं। अइनमा तवल्लु फसम्मा वजहुल्लाह, मैंने सब कुरान मजीद से बता दिया, जिधर रुख कर लो उधर अल्लाह का चेहरा है, अल्लाह की बारगाह है। तो आप अल्लाह की बारगाह में बैठे हैं, कैसे बैठे हैं कि अल्लाह हर जगह है। नहनु अक़रबु इलैय मिन हब्लिल वरीद, हम तुम्हारी शाहरग से भी करीब हैं। फी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून, मैं तुम्हारे अंदर होता हूँ तुम देखते नहीं हो, मेरी निशानियाँ तुम्हारे अंदर हैं तुम देखते नहीं हो। तो ये मैंने एक दरमियान में जो कि बात आ गई कि अल्लाह की बारगाह में, तो मैंने वजाहत कर दी कि अल्लाह की बारगाह हर जगह कैसे बन जाती है,
नहीं, अल्लाह की बारगाह हर जगह है। जहाँ अल्लाह का बंदा बैठ के अल्लाह का जिक्र करे वही अल्लाह की बारगाह है। हदीस कुदसी में है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया अना जलीस मन ज़ाकरानी, ये अल्लाह की बारगाह का माना समझा रहा हूँ, जो शख्स मेरा जिक्र करता है मैं उसके साथ बैठा होता हूँ। बोली तो और बारगाह किसे कहते हैं, बोलिए ना, आप सब कहें अल्लाह, कहें अल्लाह जुबान से कहें, और अपने अब अपने मन से याद करें अल्लाह को, मन से याद करें, एक लम्हा आंखें बंद करके मन से याद करें, अब आंखें बंद करके अल्लाह के हबीब को याद करें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दुरूद पाक पढ़ें। बस आपके इस अमल ने ये आपकी जगह अल्लाह की बारगाह भी बना दी और मुस्तफ़ा की बारगाह भी बना दी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। जो अल्लाह की बारगाह है वही मुस्तफ़ा की बारगाह है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कैसे, जहाँ बैठ के दरूद पढ़ लिया, हुजूर को याद किया, दरूद पढ़ा, वो बारगाह मुस्तफ़ा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसलिए तो फरमाया वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, अल्लाह पाक ने फरमाया कि आप आलमीन के लिए रहमत हैं, तो आपकी रहमत भी अल्लाह की रबूबियत की तरफ की तरह हर तरफ छाई हुई है। जहाँ बैठ के आका का गुलाम हुजूर को याद कर ले, हुजूर का जिक्र हो गया, लोग जो उठे वो मुस्तफ़ा की बारगाह हो गई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये बारगाह का माना समझा रहा हूँ। यही इसी तरह खानकाह होती है, यही दरबार होता है, अल्लाह अल्लाह के रसूल के दरबार हैं। तो इसमें जैसे मैंने कहा न घंटों की कैद है, न महीनों हफ्तों की कैद है, न जगहों की कैद है, नहीं, पर मैं सारी ज़मीन मेरे लिए पाक बना दी गई और मस्जिद बना दी गई। पहली उम्मतों के लिए शर्त थी नमाज के लिए एक छोटी सी मस्जिद खा उठा के लकड़ी की लेके चलनी पड़े, आका अलैहिस्सलाम ने ख़त्म फरमा दिया हुक्म अपनी शरीयत में, फरमाया जहाँ ज़मीन पाक देखो मेरे उम्मती सजदा करे वो बारगाह खुदा है। आप बैठ गए तो अल्लाह की बारगाह में बैठे। तो बारगाह कल्ब और नीयत से बनती है, इमारत और ईंटों से नहीं बनती। अब मैं बात कर रहा था कि आप जब इस नीयत से आ गए तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके ऊपर जन्नत का रास्ता आसान फरमा देता है। तो आसान काम है कि नहीं, कि अगर आप अपने लिए, कौन मुसलमान नहीं चाहेगा कि उसके लिए जन्नत का रास्ता आसान हो। तो जन्नत का रास्ता आसान करने के लिए मामूल कर लें। अब आप आ गए, बैठ गए, आगे देखिए हज़रत अनस इब्ने मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत हुई, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایا من خرج في طلب العلم, जो शख्स अपने घर से इल्म हासिल करने की नीयत करके निकला। अब आप देखिए आपका अमल कहाँ से काउंट होना शुरू हो गया, कहाँ से काउंट हो रहा। मन खराज, जो ही आपने नीयत की और घर से निकले, कोई गुजरांवाला से निकला या शेखुपुरा से निकला, मकसद बात का ये है कि जहाँ से आप आए, घर से जब नियत की और निकले तो वहां से काउंट हो गए। फरमाया मन खराज फी तलबिल इल्म, जो इल्म के हासिल करने की नियत से घर से निकल पड़ा, कान फी सबीलिल्लाह, वो अब अल्लाह की राह में है। सुभान अल्लाह, जिस लम्हा आप घर से निकले इस नियत के साथ, रास्ते में भूख लगी तो वो रेस्टोरेंट में बैठ के खाना खाने लग गए, ट्रक वालों का अड्डा होता है, ट्रक ड्राइवर्स के अड्डे होते हैं, वहाँ रुके, लंबा सफ़र था, खाना खाने लग गए, अब आप अल्लाह की राह में हैं, गोश्त खा रहे हैं, बिरयानी खा रहे हैं, खाना खा रहे हैं, जो चाहे पानी पी रहे हैं, शरबत पी रहे हैं, कुल्फ़ी खा रहे हैं, कसूर से आए रस्ते में अंदर से खा रहे हैं, जो चाहे खा लें, यही अल्लाह की राह में होने का एक तसव्वुर है, समझ लें। आपने नियत कर ली मिनहाजुल कुरान की, कुरान के रास्ते की, और कुरान का रास्ता अल्लाह और उसके रसूल का रास्ता, इसको समझें और उस पर चले। तो ऐसे भी हैं जिनकी बेटे सारी जिंदगी अल्लाह की राह में हो जाती है, उनकी एक ही नियत उम्र भर के लिए कायम रहती है और हर रोज अपनी उस नियत का इआदा करते रहते हैं, पुख्ता तर करते रहते हैं, तो वो अल्लाह की राह में है। हत्ता यरजिया, वापस अपने घर में पलट जाने तक वो अल्लाह की राह में, पूरा सफ़र उसका अल्लाह की राह में गुजरा। अब यहाँ एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, आप कुछ समझने के लिए आए हैं या आप बैठे हैं इस वक्त, मसलन मैं एक और चीज़ आगे बताऊँ, आप नवाफिल नहीं पढ़ रहे, बात को समझें, आप नवाफिल नहीं पढ़ रहे,
बहुत ज़्यादा तस्बीहात अज़कार मसलन समझा रहा हूँ नहीं कर रहे, वो भी महाफिल मजलिस में होता है हिस्सा। लेकिन अगर पूरी मजलिस में आपने नवाफिल नहीं पढ़े, कोई और अज़कार तिलावत कोई चीज़ें नहीं की, फिर भी जो इबादत आप कर रहे हैं हुसूल इल्म और दीन का फहम हासिल करने की नीयत से और फहम दीन को अख्ज़ करने के लिए, ये हज़ारहा नफलों से ज़्यादा इबादत है, हज़ारहा नवाफिल से ज़्यादा इबादत है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दोनों रिवायत करते हैं आका अलैहि सलाम से, काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अफ़दलुल इबादत अल-फ़िक्ह व अफ़दलुद्दीन अल-वरा। इसको तबरानी ने रिवायत किया, फरमाया आका अलैहि सलाम ने कि अफजल तरीन सबसे बुलंद तरीन इबादत दीन का फहम और इल्म हासिल करना है। आज दीन का फहम दीन की समझ बूझ और इल्म हासिल करने आए हैं ना, यही नीयत बंधवाना चाहता हूँ आपकी, मजबूत करना चाहता हूँ। फरमाया इटसेल्फ दीन की समझ और इल्म फिक्र हासिल करना ये जो अमल है इटसेल्फ फरमाया सबसे अफजल इबादत है और सबसे अफजल दीन तकवा है, परहेजगारी। आप यहाँ परहेजगारी सीखने आए हैं, दीन का फहम और दीन का इल्म और दीन की समझ बूझ लेने आए हैं। ये अमल इट सेल्फ बग़ैर किसी इजाफी नफली इबादत के वो करेंगे सोने पर सुहागा है, मगर अगर वो नहीं भी ऐड होगा इट सेल्फ, ये अमल बैठकर दीन सीखना, दीन का इल्म लेना, तरबियत लेना, दीन का फहम लेना, इस नीयत के साथ आना, इट सेल्फ ये अफजल इबादत कर रहे हैं। और कितनी इबादत सुने, हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दोनों ने आका अलैहिस्सलाम से रिवायत किया और फरमाया काला लबाबुन यतअल्लमहु अर्रजुलु अहब्बु इलैय्य मिन अल्फ रकअतिन ततव्वुआ। ये बात किन्होंने की, हज़रत अबू ज़र ने और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उन दोनों ने की। और याद रख लें जब सहाबा में से कोई ऐसी चीज़ बयान करे जो अक्ल और राय से कही जाने वाली ना हो कि फ़लाँ अमल का इतना अजर है इतना सवाब है, शरई चीज़ नाप तोल की बयान कर रहे हों जो अक्ल और राय पर मबनी नहीं है, तो उसका मतलब ये होता है कि ये उन्होंने आका अलैहिस्सलाम से सुने बग़ैर नहीं की, ख़्वाब व आकल इस्लाम का इसमें ग्रामी उस रिवायत में लें या न लें, याद रख लें जो बात क़यास और राय और अक्ल पर मबनी नहीं बल्कि समा पर मबनी है, साहिब वही से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुने बग़ैर जो बात कोई नहीं की जा सकती, सहाबी अगर वो बात करें तो वो हुजूर अलैहिस्सलाम का नाम न भी लिया हो कि मैंने आकल इस्लाम से सुना, तब भी वो हदीस होती है आकल इस्लाम। हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दोनों ने बयान किया और बात सुनने वाली, फरमाया लबाबुन यतअल्लमहु अर्रजुल, फरमाते हैं कि अगर कोई आदमी इल्म का एक बाब सीखे, एक बाब से मुराद एक सब्जेक्ट एक नुक्ता, जैसे आज एक सब्जेक्ट आप सीख रहे हैं इसको बाब कहते हैं, बल्कि कई अबवाब आ रहे हैं कई अबवाब हैं, तो जो इल्म का एक बाब सीख ले वो कहते हैं कि हमें 1000 रकअत नफल पढ़ने से ज़्यादा महबूब है। एक रात यानी आप यहाँ बैठे हैं तलब इल्म के लिए फ़िक्हुद्दीन के लिए, और दूसरी तरफ आप किसी का जी चाहे कि मैं यहाँ क्यों बैठूँ मैं नफल पढ़ लेता हूँ, फरमाया 1000 रकअत नफल, अब एक रात में इससे ज़्यादा कौन क्या पढ़ेगा, पर मैं 1000 रकत नफल से ज़्यादा महबूब है मुझे सिर्फ बैठ कर एक बाब इल्म का पढ़ लेना समझ लेना। और फिर दोनों ने कहा वक़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया इज़ा जा अल मौत लितालिबिल इल्म वहुवा अला हाज़िहिल हाला माता वहुवा शहीद। अगर कोई शख्स इल्म की तलब में निकला था या इल्म की तलब में बैठा था मजलिसे इल्म में बैठा था मजलिसे इल्म में हुसूल इल्म के प्रोसेस में इल्म हासिल करने के अमल में शामिल था
और इस हालत में उसकी इत्तेफाकन डेथ हो गई, हार्ट अटैक हो गया, कोई तकलीफ हो गई, उसकी डेथ हो गई इसी हालत में। आकल इस्लाम ने फरमाया वो शहीद है, वो शहीद है। इस हदीस को इमाम बज्जार ने भी रिवायत किया और इमाम तबरानी ने औसत में रिवायत किया। और हज़रत मुआज़ इब्ने जबल रज़ी अल्लाह तआला ने रिवायत करते हैं, ये बात बड़ी अहम फरमाते हैं, तअल्लमुल इल्मा, लोगो इल्म हासिल करने पर मेहनत किया करो। ये मेरे बेटे तलबा भी तवज्जो से सुने और मेरी बेटियां तालिबात भी, और दुनिया भर में मजालिस इल्म के शुरका सारे और पूरी कौम का हर बच्चा, हर माँ, हर बेटी, हर बहन, हर भाई, हर बुज़ुर्ग जो इक्तिसाब करता है, सुनता है, वो सुने कि कितना बड़ा काम कर रहे हैं। हज़रत मुआज़ इब्ने जबल रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाते हैं तअल्लमुल इल्म, इल्म सीखो, इल्म हासिल करो, फ़इन्ना तअल्लुमहु लिल्लाहि खशियतुन, इल्म सीखना क्या है, ये अल्लाह का खौफ पैदा करना है। इल्म सीखने के अमल से अल्टीमेटली खौफ इलाही पैदा होता है, खशियत कल्बी नसीब होती है। कुरान मजीद ने फरमाया इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, जो आलिम हो जाते हैं, इल्म हासिल करते हैं, जितना जितना इल्म उनके दिल में उतरता चला जाता है उतनी खशियत इलाहिया उन्हें नसीब होती चली जाती। तो इल्म अल्लाह की खशियत और खौफ पैदा करता है। व तलबहु इबादतुन, हज़रत मुआज़ इब्ने जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कौल बयान कर रहा हूँ, इस इल्म को हासिल करना, तलब करना इबादत है। व मुज़ाकरतुहु तस्बीहुन व तलबहु इबादतुन, फिर सुने फ़इन्ना तअल्लुमहु लिल्लाहि खशियतुन, इस इल्म को हासिल करना, पढ़ना, मेहनत करना अल्लाह का खौफ पैदा करना है। व तलबहु इबादतुन, और इसको तलब करना, हासिल करना इबादत है। व मुज़ाकरतुहु तस्बीहुन, और इस इल्म का आपस में ज़िक्र करना, मजलिस में एक दूसरे को सुनाना, मुज़ाकरा करना, ये तस्बीह है। जैसे आप तस्बीह पकड़ के अल्लाह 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 करते हैं, इस्तिग़फ़ार पढ़ते हैं, सुबहानअल्लाह पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते हैं, अल्लाह के मुबारक अस्मा और कलिमात उनका और तिलावत करते हैं आयात की, जब तस्बीह जो करते हैं, फरमाया इस इल्म का मुज़ाकरा करना आपस में मजलिस में बैठकर इकट्ठे एक दूसरे को सुनना सुनाना, ये तस्बीह है। वल बहसु अन्हु जिहादुन, और इस इल्म की जस्तजू में लगे रहना, नई से नई चीज़ की खोज लेना, और से और सुनना, ज़्यादा समझना, ज़्यादा ज़ेन नशीन करना, इसकी खोज में अभी कम है और लूँ लगे रहना, फरमाया ये जिहाद है। जिहाद का अजर मिलता है, जिहाद का, गोया आप मैदान जंग में जिहाद के लिए गए, ये जिहाद भी इसमें। आपने देखा खशियत और खौफ इलाही भी इसी इल्म में है, इबादत भी इल्म में है, तस्बीह भी इल्म में है, जिहाद भी इल्म में है। फिर फरमाया व तालीमहु लिमन ला यअलमहु सदाकतुन, और जो शख्स नहीं इल्म रखता उसको ये इल्म पढ़ाना, इल्म देना, ये सदका है। आप गोया खैरात कर रहे हैं, अपनी कमाई, अपनी दौलत खर्च कर रहे हैं अल्लाह की राह में, सदका है। व बज़लहु लिअहलिही क़ुरबतुन, और जो इसका अहल हो उस पर इल्म को खर्च करना, उसे इल्म देने पर मेहनत करना, ये अल्लाह की कुर्बत अता करता है। इल्म देने वाला अगर लोगों को अहल बना रहा है और अहल को इल्म दे रहा है, उसके बर्तन में डाल रहा है, तो गोया वो एक ऐसा अमल कर रहा है कि अल्लाह की कुर्बत नसीब हो रही है, जैसे औलिया को कुर्बत इलाहिया नसीब होती। लिअन्नहु मआलिमुल हलाल वल हराम, चूँकि ये हलाल और हराम में फ़र्क करने वाली चीज़ है, इल्म फ़र्क करती है, बंदे को मारिफत देती है कि क्या करना है क्या नहीं करना। इसी ज़रिए आकल इस्लाम ने फरमाया, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये जो मैंने हज़रत मुआज़ इब्ने जबल का कौल रिवायत किया, ये इमाम दैलमी ने इसको अपनी सनद के साथ रिवायत किया, इमाम मुनज़री ने किया, इमाम इब्ने अब्दुलबर ने किया, और दीगर आइमा ने, इमाम हैसमी ने भी किया। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला रिवायत करते हैं, मन तअल्लमा अल-इल्म लिल्लाह अज़्ज़ा वजल वामिला बिह, जिस शख्स ने इल्म हासिल किया, मैंने आपको ये बात बता दी, और इल्म हासिल करने के लिए मैंने आपको बताया टाइम की शर्त नहीं है, आगे मैं और
वजाहत कर देता हूँ इसकी अहादीस से। खा एक रात बैठे, खा चंद लम्हे, एक साथ बैठे, एक घंटा बैठे, उस पर भी इन हदीस की बरकतों का, सआदतों का इतलाक होगा। तो कहा जिसने इल्म हासिल किया अल्लाह के लिए और उस पर अमल किया, और इसलिए हासिल करें इल्म, याद रख लें, ताकि मुझे कुछ मेरी दीन की समझ में इजाफा हो और उससे अल्लाह का खौफ और खशियत पैदा हो, मुझे अल्लाह की कुर्बत नसीब हो, मैं इस पर अमल करूं और तकवा मेरा बढ़ सके। एक नियतों का एक सिलसिला है, नियतों का, ये नियत करें ताकि इल्म मेरा बढ़े, उससे अल्लाह का खौफ भी पैदा हो, उस तकवा के साथ अल्लाह की बारगाह में कुर्बत की और रग़बत भी पैदा हो, नेक अमाल करूँ। फरमाए अल्लाह के लिए जो इल्म हासिल करे और अमल करे, हाशरहुल्लाहु यौमल क़ियामा आमिनन व युर्ज़क़ुल वुरूद अलल हौद। इमाम अर्रबी ने इसको अपनी मुसनद में रिवायत किया, जो इस नियत के साथ इल्म हासिल करे और उस पर अमल करे, क़ियामत के दिन पहली बात तो ये कि वो कब्र से हालत अमन में उठाया जाएगा, क़ियामत के दिन रोज़े महशर की परेशानी नहीं होगी, उसको सुकून से उठेगा जैसे हॉलीडेज़ पे गया है, रिलैक्स होगा, लोग परेशान हाल उठेंगे क़यामत की हौलनाकियों के, तो क़यामत की हौलनाकियों के माहौल में ये रिलैक्स्ड होगा। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया रिलैक्स उठेगा, इसको परेशानी नहीं होगी, पुरसकून होगा। और फिर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया इस इल्म को हासिल करने के बायस अल्लाह पाक उसको आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में हौज़े कौसर पर आने की तौफीक अता फरमा देंगे, हौज़े कौसर का वरूद नसीब होगा, जहाँ आका अलैहिस्सलाम अपने दस्ते मुबारक से खड़े ग़ुलामों को हौज़े कौसर से पानी पिला रहे होंगे, आबे कौसर के जाम भर भर के दे रहे। फरमाया इस इल्म की बरकत से उसे हौज़े कौसर पे आना और हुज़ूर अलैहिस्सलाम के दस्त अक़दस से जामे कौसर पीना नसीब होगा। और अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं और आका अलैहिस्सलाम का फरमान इससे बड़ी बात की, फरमाया क़ाल क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन जाअहु अजलुहु व हुवा यतलुबुल इल्म लक़ियल्लाह व लम यकुन बैनहु व बैनन नबियीन इल्ला दरजतुन नुबुव्वा। जो शख्स इल्म तलब करे, अब मौत का तो भरोसा नहीं है ना, आप घर से निकले बस दैट्स इट, निकले मजलिस इल्म व तज़किया है, मजलिस ज़िक्र इलाही है, ये नीयत करके उसूल इल्म के लिए निकल पड़े, बस मौत का तो भरोसा नहीं, अगर मौत आनी है तो कहीं भी आ जाएगी। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर इस नीयत से निकल पड़ा कोई शख्स और उसको मौत आ जाए इसी हुजूर इल्म की नीयत के सफ़र में, तो फरमाया उसके और अंबिया के दरमियान जन्नत में सिर्फ एक मंजिल का फ़र्क होगा, अल्लाह पाक उसे उन मंजिल जन्नत की उन मंजिलों में ठहराएंगे जिनके ऊपर से ऊपर की मंजिल पर अंबिया रह रहे होंगे। एक मंजिल का फ़र्क होगा ना, तो एक दरमियानी मंजिल औलिया की होगी, सिद्दीकीन की, शुहदा की, ऊपर अंबिया होंगे उनके ज़ेर साया इल्म तलब करने वाले होंगे। ये नहीं फरमाया कि कितना बड़ा आलिम हो, ये बात समझने वाली, ये शर्त नहीं लगाई कितना बड़ा आलिम हो, कितना बड़ा फ़कीह हो, ना कितना बड़ा मुहद्दिस हो, मुहक्किक हो, मुफस्सिर हो, कितना बड़ा मुज्तहिद हो, नहीं ये शर्त नहीं फरमाई हदीस पाक में। फरमाया जो इल्म का तलब करने वाला हो, ये इल्म की अपनी फजीलत है, नफ्स इल्म की फजीलत है, उसकी तलब के लिए निकले, नियत को कायम रखे, बांधे रखे। फिर हज़रत अबू ज़र गिफारी रज़ी अल्लाह तआला ने रिवायत करते हैं, अब वो नुक्ता बता दूँ कि कहीं आपको ये ना ख्याल आ जाए, या कोई आपको ये ना कह बैठे गलती से मुखालते से कि नहीं ये तो उनके लिए हैं जो बहुत वक्त सर्फ करें। बेशक जो जितना वक्त सर्फ करेगा उसके दर्जे उतने बुलंद होते चले जाएंगे, उसकी रहमतें बरकतें और ज़्यादा मिलेंगी। फ़ौक कुल ज़ी इल्मिन अलीम, हर इल्म वाले के ऊपर एक इल्म वाला होता है, उसकी कोई लिमिट नहीं है। मगर जो चीज़ें मैं बयान कर रहा हूँ ये हर उस शख्स के लिए हैं जो इल्म की तलब की नियत करके घर से निकलता है, जामिया इस्लामिया मिनहाजुल कुरान आता है, किसी और मरकज़ इल्म पर जाता है, किसी और जगह दुनिया में जाता है, अल्लाह की खातिर दीन का इल्म हासिल करने की नियत लेकर और उस पर कायम रहता है, ये उसके लिए है, ये फजीलत है। तो हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने फरमाया कि क़ाल क़ाल अली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि एक रोज़ मुझे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया अबू ज़र आओ,
तुम्हें ख़ास बात समझाऊँ। तो हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को आका अलैहि सलाम ने समझाया, फरमाया लअन तक़दुबा फ़तअल्लमा बाबा मिन अल-इल्म, कि अगर तू इस हाल में एक इल्म का बाब सीखना चाहे, एक बाब इल्म का सीखना चाहे, ये बता, फरमाया अमल करेगा तो अमल का सवाब और अजर इजाफी मिलेगा। यानी अगर अमल नहीं किया, अमल करेगा तो वो नूरुन अला नूर होगा, वो इल्म नाफे बनता चला जाएगा, उसमें बरकतों का इजाफा होता चला जाएगा, दर्जात बुलंद होते चले जाएंगे। ये फरमा रहे हैं कि महज इल्म दीन अल्लाह की नियत के साथ, अल्लाह की रजा के साथ, अल्लाह के लिए, ताकि इबादत की तौफीक हो, ताकि खौफ इलाही नसीब हो, ताकि दीन का फहम मुझ पर खुले, मैं और नेक अमाल कर सकूं, बुराइयों से रुक सकूं, इल्म के ज़रिए मुझे पता चले कि अल्लाह के हुकूक मेरे ऊपर क्या हैं। इल्म हासिल होगा तो पता चले मेरे रिश्तेदारों के, माँ बाप के, बहन भाइयों के, औलाद के, अज़ीज़ अक़ारिब के, पड़ोसियों के हुकूक क्या हैं, ताकि वह हुकूक अदा कर सकूँ। इल्म हासिल होगा तो पता चले कि मेरे नफ्स के हुकूक मुझ पर क्या हैं, इस सोसाइटी के गरीबों कमज़ोरों के हुकूक मुझ पर क्या हैं। ये सब चीज़ें आश्कार होती हैं इल्म से। जब अमल करता है उन पर तो अमल के अजर अलग हैं, वो इजाफा हो जाता है। ये हदीस में जो फजीलत बयान हो रही है मुतलकन नफ्स इल्म की, क्योंकि उस इल्म के अंदर हज़ार हा आमाल के रास्ते पड़े हुए हैं जो खुलने हैं। तो फरमाया कि इस तरह इल्म का एक बाब सीखे तो आका अलैहि सलाम ने फरमाया खैरुम मिन अन तुसल्ली या अल्फा रकअतिन, ए अबू ज़र वो इल्म का एक बाब सीखना तुम्हारे लिए 1000 रकअत नमाज नफल पढ़ने से ज़्यादा बेहतर है। एक हदीस पहले बयान की थी, उसमें हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी और सैयदना अबू हुरैरा ने ख़ुद बयान किया था। अब उन्होंने इब्न माजा की ये रिवायत है, इब्न माजा की, अब उन्होंने आका अलैहिस्सलाम का इसमें पाक लिया, मरफूअन बयान कर दिया और कहा कि मुझे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया अबू ज़र सुन लो, इल्म का एक बाब हासिल करना अल्लाह के लिए, क्योंकि जब अल्लाह के लिए हासिल करते हैं तो उसकी नीयत में फिर आगे आमाल सालिया के दरवाज़े खोलने का ख्याल होता है, तकवा के उसूल का ख्याल होता है, अल्लाह के हुकूक अदा करने का, मखलूक के हुकूक अदा करने का, जो हम नहीं करते और बहुत से काम ऐसे करते हैं कि हमें ला इल्मी की वजह से नहीं करते। मर्द बहुत सारे ऐसे काम बीवियों के लिए नहीं करते कि उन्हें इल्म नहीं है कि बीवी के हुकूक क्या हैं। बीवियां बहुत से ऐसे काम नहीं करती, ऐसे रवैये नहीं रखती, उन्हें इल्म नहीं है कि मुझ पर शौहर के हुकूक क्या हैं। हम रिश्तेदारों के साथ गुस्सा नाराज़गी का ताल्लुक़ करते हैं, हमें इल्म नहीं है कि उनके हुकूक क्या हैं और अदा न करने की सज़ा क्या है। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम हज़ार हा काम पूरी ज़िंदगी ऐसे करते रहते हैं कि हमें इल्म ही नहीं कि कितने बड़े गुनाह का काम है और अगर कर लें तो इसका कितना बड़ा अजर है। एक कमज़ोर गरीब की मदद कर देना, किसी बेइल्म को इल्म दे देना, किसी मोहताज की हेल्प कर देना, बीमार के साथ ये कर देना, किसी ऐसे रास्ता पूछने वाले के लिए अपनी जगह छोड़ के रुक के उसको रास्ता बता देना, पत्थर पड़ा रास्ते से उसको उठा के फेंक देना, अगर एक एक छोटे से फेल का भी आपको इल्म हो कि इसके अंदर अजर कितना छुपा हुआ है तो आप चलते कई कई इबादतें करते चले जाएं। तो इस नीयत से इल्म का एक बाब सीखना आका अलैहि सलाम ने फरमाया 1000 रकत नफल पढ़ने से ज़्यादा बेहतर है। और यहाँ पर हज़रत रबी रहमतुल्लाह ताला अलैह बयान करते हैं कि समेत शाफ़िया, मैंने सैयदना इमाम शाफ़ी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से सुना, फरमाते थे यकूल तलबुल इल्म अफ़दल मिन सलातिन नाफिला, ये इमाम शाफ़ी का खुला फरमान, फरमाया कि इल्म हासिल करना, फ़कत इल्म हासिल करना, ये नफली नमाज से ज़्यादा अफजल है। इमाम शाफ़ी रात को अगर अपनी किताब लिख रहे होते, इल्म का काम कर रहे होते, उम्मत के लिए, उम्मत के लिए अहादीस जमा कर रहे होते, अहादीस नकल कर रहे होते, उनसे फ़िका अख्ज़ करके फ़िका की किताब मुरतब फरमा रहे होते, मसाइल और उसूल इस्तेमाल कर रहे होते, इल्म में मशगूल होते, तो एक तरफ नफल का, नफली नमाज का वक्त होता, एक तरफ इश्तगाल बिल इल्म होता, इल्म की मशगूलियत होती, आप इल्म को छोड़ कर मुसल्ले पे नहीं जाते थे नफल पढ़ने के लिए। ये इमाम शाफ़ी का मशरब था और ये कुल औलिया का, इमाम आज़म अबू हनीफा हो या कुल सब का तरीका ये था, इल्म का इश्तगाल छोड़कर नफल नहीं पढ़ते थे।
हाँ, अगर इल्म का काम, सुन्नत का, हदीस का, फिक का, दीन के इल्म का काम नहीं कर रहे, उसके बाद नवाफिल भले वो सारी रात पढ़ लें। अगर नफली नमाज का और इल्म दीन, इल्म कुरान, इल्म हदीस, इल्म फिक का एक वक्त में टकराव हो जाता, कुल आइम्मा और औलिया इल्म को फ़ौकियत देते, चूँकि ये अफजल है, तो अफजल को छोड़ के कम फजीलत वाली शय की तरफ जाना ये साहिब इल्म का काम नहीं है, ये जाहिल का काम है। जैसे फ़र्ज़ छोड़कर सुन्नत की तरफ जाना तो सुन्नत कबूल नहीं होती, सुन्नत छोड़ के नफल की तरफ जाना नफल कबूल नहीं होते। आप जब आला को छोड़ के अदना करते हैं तो ना अदना कबूल होता है, तो आला तो पहले छोड़ चुके आप। तो इल्म की मजलिस, इल्म की तहकीक, इल्म की तसनीफ, इल्म का अमल दीन का, अल्लाह की रजा के लिए, ये नफली, मैंने आपको हदीस अर्ज की कि 1000 नफली नमाज पढ़ने से 1000 रकत नफल से ज़्यादा अफजल है। आप पढ़ेंगे कितने नफल पढ़ लेंगे, 8, 12 कितने पढ़ लेंगे? तो वहाँ अकल इस्लाम ने फरमाया 1000 नफल पढ़ने से भी अफजल है इल्म का एक बाब मुकम्मल करना। यही बात इमाम शाफी ने फरमाई। हज़रत क़तादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, बाबुन मिन अल-इल्म यहफ़ज़ुहु अर-रजुलु लिसलाह नफ्सिही। फरमाया कि इल्म का एक बाब जो शख्स याद करता है, लिसलाह नफ्सिही, अपनी ज़ात की सलाह के लिए, सलाह इस्लाह को कहते हैं, अपनी ज़ात की दुरुस्तगी के लिए इल्म हासिल करता है एक बाब, ताकि इसके ज़रिए मैं खुद साले बन जाऊँ, मेरी दुरुस्तगी हो जाए, मैं संवर जाऊँ। सलाह मम्बा दहूँ, या उन लोगों की सलाह के लिए, बेहतरी के लिए, उन लोगों को संवारने के लिए, मम्बा दहूँ जो इसके बाद आएंगे, इनके शागिर्द, अगली नस्लें, उनसे अगली नस्लें, उनसे अगली नस्लें। फरमाया जो शख्स इल्म का एक बाब याद करता है, खा अपने नफ्स की सलाह के लिए, खा अपने बाद आने वालों की सलाह और इस्लाह के लिए, फरमाया अफ़दल मिन इबादत हौलन, पूरा 1 साल इबादत करते रहने से ज़्यादा अफजल है। अब पहले तो अहादीस थी जिसमें फरमाया 1000 रकत नफली नमाज पढ़ने से अफजल है इल्म का एक बाब या 1 रात गुजारना, 1 साथ गुजारना, वहाँ तो ये था 1000 रकत के मुकाबले में। अब आप पूरा साल अगर नफली नमाजें पढ़े तो वो तो कई 1000 नवाफिल बन जाते हैं। तो इसमें फरमाया कि इल्म का एक बाब अपनी ज़ात और नफ्स की इस्लाह के लिए और अपने बाद आने वाली नस्लों, औलादों और नस्लों की इस्लाह की खातिर, ताकि मुझे इल्म हासिल हो और मैं कोई खैर की बात आगे किसी को समझा सकूँ, अगली नस्लें समझ जाएँ, मेरी औलाद ही समझ जाए, उनकी औलाद समझ जाए, बच्चे समझ जाएँ और बच्ची नस्लें, उनकी इस्लाह की नियत करके और अपनी इस्लाह की नियत करके एक बाब इल्म का याद करना, फरमाया पूरा 1 साल नफली इबादत जारी रखने से ज़्यादा अफजल है। और हज़रत अनस इब्ने मालिक, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खैरु दीनिकुम अस्सुनन व खैरु इबादति अल-फिक्ह। इमाम दैलमी ने रिवायत किया, फरमाया कि तुम्हारे दीन में बेहतरीन हिस्सा दीन इस्लाम का आकल इस्लाम की सुन्नत है, हुज़ूर इस्लाम की सुन्नत, वो दीन का बेहतरीन हिस्सा है, और इबादत का बेहतरीन हिस्सा फिक्ह है, दीन का इल्म है। दीन के इल्म जैसा कोई हिस्सा इबादत में नहीं और आका की सुन्नत जैसा कोई हिस्सा दीन इस्लाम में नहीं। फिर हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, قال باب من العلم نتعلمه أحب إلينا من ألف ركعة। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि इल्म का एक बाब सीख लेना हमें, इलैना हमें, अब हमें से मुराद कौन है, यानी हम सहाबा कराम की सोच ये थी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी है ना, तो इलैना से मुराद हम लोग, यानी सहाबा कराम की सोच ये थी। और उनकी सोच कहाँ से आई थी, उनको आकल इस्लाम ने तरबियत दी थी, ये वो सोच थी, ये वो फहम था, ये वो सूझबूझ थी दीन के बाब में जो उन्हें आकल इस्लाम ने अता की थी, जो हुजूर की सोहबत से उन्हें फहम मिला था, वो ये फहम था। फरमाया कि हमारे नज़दीक
दीन का एक बाब जो अल्लाह की रज़ा के लिए अपने आप को संवारने और अगलों को संवारने की नीयत से सीखा जाए, वो 1000 रकअत नमाज नफल पढ़ने से ज़्यादा अफजल है। फिर आगे वो हदीस हम फरमाते हैं, क्योंकि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर इसी प्रोसेस में, इल्म के उसूल के प्रोसेस में मौत आ जाए तो वो बंदा शहीद होता है, और अगर अल्लाह पाक किसी पर खैर का इरादा करे तो उसको दीन का इल्म और दीन की फ़िक्र अता करता है। और मैंने कहा था कि ये सुन्नत अंबिया, एक आयत करीमा जिससे गुफ्तगू का आगाज़ किया था उसकी मुख्तसर उसके ऊपर बयान, वो आयत करीमा और रब ज़िदनी इल्मा, आका अलैहिस्सलाम को हुक्म किया गया मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मुझसे दुआ किया करें कि ऐ मेरे अल्लाह मेरे इल्म में इजाफा फरमा। अब आप बताएं मुझे आका अलैहिस्सलाम पर कितनी नेमतें हैं अल्लाह की, किसी एक नेमत का नाम लेके अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये नहीं फरमाया कि मुझे मुझसे इसमें और इजाफा तलब कर और ज़्यादा मांग, नहीं फरमा, सिर्फ इल्म के लिए फरमाया कुर रब ज़िदनी इल्मा, आप यूँ कहा करें मेरे हबीब कि बारी ताला मेरे इल्म में इजाफा कर, मेरा इल्म और बढ़ा, मेरा इल्म और बढ़ा। तो गोया इल्म अल्लाह को इतना महबूब तो है कि अपने महबूब से फरमाते हैं कि मुझसे और इल्म मांग और इल्म का इजाफा मांग, और इल्म की अहमियत इतनी है कि अल्लाह पाक ने खुद हुजूर अलैहिस्सलाम को ये दुआ सिखाई है कि इल्म में इजाफा तलब कर मुझसे। तो जब आका अलैहिस्सलाम को ये सिखाया जा रहा है कि इल्म में अपनी शान और मर्तबे की और अजमत के मुताबिक इल्म में इजाफा तलब करते रहिए हमा वक्त, हम अगर इल्म में इजाफा करने के लिए सफ़र करते रहें और इल्म बढ़ाने की काविश करते रहें तो अल्लाह पाक को कितना महबूब होगा ये हमारा अमल। अल्लाह पाक ने मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि जा, एक बंदा है हमारा उसका नाम है खदिर, जिनको हम खिज़र भी कहते हैं, खिज़र अलैहिस्सलाम, ये दोनों इराब ठीक हैं, उसके पास एक खुसूसी इल्म है जो हमने अता किया है, अल्लमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा, उसके पास मेरा बराह रास्त अता करदा इल्म लदुन्नी है, इल्म लदुन्नी, तो वो उससे सीखने के लिए जा। हालांकि मूसा अलैहिस्सलाम का दर्जा और रुतबा हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से ज़्यादा है, बुलंद है, खिज़र अलैहिस्सलाम तो वली हैं मज़हब मुख्तार के मुताबिक, जमहूर के नज़दीक ये वली हैं, नबी भी नहीं, और मूसा अलैहिस्सलाम न सिर्फ नबी हैं बल्कि रसूल हैं, और सिर्फ रसूल ही नहीं, उलुल अज़्म 5 रसूलों में जो सबसे हाईएस्ट रैंकिंग के 5 रसूल हैं उनमें एक है, उलुल अज़्म रसूलों में जो कुरान मजीद में नाम आया उनमें मूसा अलैहिस्सलाम है, साहिब किताब है, साहिब उम्मत है, तो उनका दर्जा इतना बुलंद है, मगर उनको फरमाया कि वो इल्म लदुन्नी उसके पास जो मैंने दिया है उसमें वो तुमसे आगे है, तो उससे इल्म हासिल करने के लिए जाएं। तो सूरह अलकाफ में आयत नंबर 60 से 66 और आगे बड़ा लंबा मजमून है, आपने हर वक्त सुना है इसको। तो मूसा अलैहिस्सलाम गए हजरत खदिर अलैहिस्सलाम की तरफ, यूशा बिन नून को साथ लिया, और जब वहाँ पहुँचे हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के पास तो कुरान मजीद की सिर्फ वही आयत सुना रहा हूँ, क़ाल लहु मूसा हल अत्तबिउका अला अन तुअल्लिमनी मिम्मा उल्लिमत रुश्दा। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए खिज़र मैं आपके साथ रहना चाहता हूँ, आपकी सोबत में, आपकी संगत में, आपके साथ साथ जहाँ भी जाएँगे रफाकत में रहना चाहता हूँ, इसलिए कि वो ख़ास इल्म जो अल्लाह पाक ने आपको हिदायत किया अता फरमाया है उसमें से मुझे भी अता करेंगे और मुझे भी सिखाएंगे, वो इल्म जो अल्लाह पाक ने जिससे आपको ख़ास नवाजा है अपने अपनी बारगाह से और ख़जाना है ख़ास, वो इल्म मुझे भी सिखाएंगे, इसलिए मैं आपके साथ रहता हूँ। अब अल्लाह के उलुल अज़्म बरगजीदा रसूल होकर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के पास जा रहे हैं और उनकी तवील संगत और सफ़र की मुशक्क़तें उठा रहे हैं ये कहकर के मुझे उस इल्म में से सिखाएं, तो कोई तो अहमियत है ना। हमारा प्रॉब्लम ये हो जाता है कि हम एक हद तक पढ़ लेते हैं तो फिर हम बेनियाज हो जाते हैं, हम समझते हैं कि नहीं हमने पढ़ लिया, मज़ीद पढ़ने की ज़रूरत नहीं, ये ख़ुद मकर है नफ्स का और जहालत है। अब मूसा अलैहिस्सलाम जितना आलिम तो कोई नहीं है, वो तो अल्लाह के बरगुज़ीदा रसूल साहिब तौरात हैं, तो वो कह रहे हैं हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को कि मुझे वो इल्म सिखाएं, तो
इसका मतलब ये है कि इल्म सीखने का अमल ज़िंदगी के किसी मोड़ पर किसी मरले पर भी ख़त्म ना हो सकता है ना होना चाहिए। और इल्म सीखने की ज़रूरत हर वक्त हर किसी को रहती है, ये दरवाज़ा कभी बंद नहीं हो सकता। अब इस पर एक हदीस सहाबा का एक अमल आपको बताना चाहता हूँ जिस पर आज की बात ख़त्म करूँगा, बहुत ख़ास मज़मून है। वो हदीस है जिसको इमाम अहमद बिन हम्बल ने रिवायत किया और इमाम इब्ने अभी हातिम ने भी और बहुत सारे आइम्मा ने, फिर तफासीर में हाफिज़ इब्ने कसीर ने भी इसको कोट किया, मगर असल इमाम अहमद बिन हम्बल की हदीस है, मगर उसको तफसीली मज़मून ख़तीब बगदादी ने किताबुर रहला में बयान किया। फिर आगे जब असल हदीस आ जाती है वो इमाम अहमद बिन हम्बल ने अपनी मुसनद में और दीगर आइम्मा ने रिवायत किया, हदीस है सही। मैं वो हदीस मज़मून के साथ बताना चाहता हूँ और वो ख़तीब बगदादी की किताबुर रहला में, और किताबुर रहला में उनकी रिवायत नंबर 46 है, हदीस नंबर 46। हज़रत अबू उस्मान अन नहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये जलीलुल क़द्र ताबई हैं, बहुत बड़े ज़ाहिद थे, बहुत बड़े आलिम थे, किबार ताबईन में से थे। तो अबू उस्मान अन नहदी, इनका असल नाम अब्दुर्रहमान बिन मुल है, वो अबू उस्मान अन नहदी रिवायत करते हैं कि मुझ तक एक बात पहुँची हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से कि उनके पास एक हदीस है, बला गनी अन अबी हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हदीस अन्नहु काल, मुझे ये बात पहुँची कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यह हदीस बयान की, उन्होंने हदीस रिवायत की है। और हदीस क्या बयान की है कि उन्होंने ये कहा है कि इन अल्लाह ला यक्तुबु लि अब्दिल मुमिन बिल हसनतिल वाहिदति अल्फ अल्फ हसना, ये मुझे हदीस पहुंची कि अल्लाह पाक ने फरमाया हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से ये हदीस कि वो ये रिवायत करते हैं कि अगर कोई शख्स एक नेकी करे, यानी आज आप एक नेकी के लिए आए हैं और नेकी मैंने आपको बता दी ऐसी कि हज़ार नवाफिल से बड़ी नेकी, एक पूरा साल नफली इबादत करने से बड़ी नेकी, ये ऐसी नेकी जो हज़ारों लाखों नेकियों का मजमुआ है, इसमें लाखों नेकियां हैं। तलब इल्म की नीयत से आना, मजलिस सलात अला नबी दुरूद की नीयत से आना, मजलिस जिक्र जिक्र इलाही की नीयत से आना, हुसूल इल्म की नीयत से आना, इस्लाह नफ्स की नीयत से आना, इस्लाह मन बादकुम जो आपके बाद आएंगी नस्लें उनकी नीयत से आना, इस इल्म के इर्द गिर्द के बीसियों नीयतें। तो फरमाया कि मुझे ये खबर पहुंची कि अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला ने रिवायत करते हैं कि जो शख्स एक नेकी करेगा अल्लाह ताला उसका अजर 10 लाख नेकियों के बराबर कर देगा। ये बात सुनने वाली, आप तो यही सुनते रहे ना सारी ज़िंदगी, जो एक नेकी करे उसको 10 नेकियां मिलती हैं, ये कुरान मजीद का एक वादा है, मगर ये अलल अकल कम से कम एक लिमिट है। जैसे जैसे नीयत बेहतर से बेहतर, ऊंची से ऊंची, उजली से उजली, सुथरी से सुथरी, खालिस से खालिस, रोशन से रोशन, नूर से नूर, नीयत जितनी बुलंद और आला होती चली जाती है, बस नीयत ही है ना, उतना अजर बढ़ता चला जाता है। तो अजर के बढ़ने का कोई हिसाब नहीं है। कुरान मजीद का कम से कम पैमाना ये है, मन जा अबिल हसनाति फलहु अशरु अम्थालिहा, जो शख्स एक नेकी करता है अल्लाह पाक उसको उस जैसी 10 नेकियां देता है। अब आप सोचेंगे कि कुरान मजीद ने ये कहा, इसका और इस हदीस का कोई जोड़ भी तो होना चाहिए। चलो वो भी समझा देता हूँ, फिर आगे हदीस पे आते हैं। फिर कुरान ने कहा, आपने उम्र भर ये सुना, आज आपका मफहूम इस आयत का चेंज कर देते हैं, जो आपने जहनों में मफहूम बना रखा है हाँ वो आज चेंज करते हैं आपका जहन। कुरान मजीद के फरमान और इस हदीस नबवी में कोई फ़र्क नहीं। आपने ये सुन रखा है जो एक नेकी करता है उसको 10 नेकियों का सवाब मिलता है, नहीं सुन लें, ये अल्लाह पाक ने नहीं फरमाया। अब आप हैरान होंगे, अल्लाह पाक ने ये नहीं फरमाया जो एक नेकी करता है उसको 10 नेकियों का सवाब मिलता है, नहीं फरमाया। ये आयत का मफहूम उसमें गलती है, हमारे मफहूम में गलती। अब मैं आयत के लफ्ज़ दोहराता हूँ, आप गौर से सुने, आपको समझ आ जाएगी कि गलती कहाँ है। अल्लाह पाक ने फरमाया, मन जा अबिल हसनत, जो शख्स एक नेकी करे
अब मसलन जो शख्स एक नेकी करे तो आप 10 हैं, 15 हैं, 20 हैं, 50 हैं, 100 हैं या 1000 लोग ले लें, हर 1000 अफराद हैं, हर एक ने एक नेकी की एक जैसी, फलहू अशरु अम्थालिहा, उसका सिला अल्लाह ने फरमाया उसको 10 गुना अजर मिलेगा, अम्थालिहा उस नेकी, उसकी जो नेकी की थी उसकी मिसल, उसकी मिसल जो नेकी उस शख्स ने की है उसकी नेकी की 10 गुना, 10 मिसल अम्थालिहा। अब अम्थाल किस तरह है कि चूंकि हर शख्स की जो नेकी है देखने में अमल एक है, जिस्म एक है उस नेकी का, मगर नीयत उस नेकी की कैफियत को, माहियत को, हकीकत को और दर्जे को हर एक से दूसरे तक बदल रही है, नीयत बदल रही है। एक शख्स ने नफल पढ़े, दूसरे ने भी 2 नफल पढ़े, तीसरे ने भी पढ़े, 1000 लोगों ने पढ़े 2-2 नफल, लेकिन हर एक की नीयत का सुथरापन जुदा है। एक रूटीन से नफल पढ़ रहा है, उसने नीयत की अल्लाह की इबादत की और ध्यान उसका कभी अनारकली में है, कभी माल रोड पर है, कभी पुरानी अनारकली में फूड कोर्ट में बैठा हुआ है, कभी गवाल मंडी भी घूम रहा है, पढ़ नफल ही रहा है, कभी बीवी से लड़के आया था, बीवी ने यह कहा था, कभी वो बातें भी घूम रही हैं कानों में, चल रहे हैं नफल, कभी रिश्तेदारों ने ज्यादती की कभी वो बात भी याद रही है, कभी कोई या बच्चा गया हुआ है बाहर, बच्चे हैं वो याद आ रहे हैं, तो 2 नफल पढ़ने तक उसने ज़हन 10 जगहों घूम भी गया, वो भी नेकी कर रहा है, अल्लाह ने उसकी नेकी भी कबूल कर ली। दूसरे ने नेकी की, उसने अपनी नीयत को बांधे रखा, घूमने नहीं दिया। अब इसकी नेकी और उस पहले शख्स की नेकी, अल्लाह के हाँ नमाज के कबूल होने की हद तक नमाज तो हो गई, मगर दोनों का दर्जा एक जैसा नहीं है। इसने भी नेकी की, मगर नेकी में इसका दिल और दिमाग 10 जगहों पर, बाजारों, गली कूचों में, बीवी बच्चों में, फैमिली में, अज़ीज़ अक़ारिब की लड़ाई झगड़ों में घूमता रहा। उसका मक्का मुज़म्मा मदीना तैयबा घूमता रहा, ध्यान उसका मक्का में घूमता रहा। तीसरे शख्स ने वही 2 नफल ही पढ़े, उसका 2 नफलों में ध्यान काबतुल्ला पे जमा रहा, उसने कंट्रोल किया, नियत में भी अल्लाह की रज़ा रखी और बिल्कुल काबे से हटा नहीं ध्यान उसका। एक चौथे शख्स ने भी नफल पढ़े और उसने काबे से साहिब काबा की तरफ ध्यान कर लिया कि ये तो काबा है, तो काबे वाला भी तो कोई है, उसका ध्यान अल्लाह की तरफ चला गया मगर जम नहीं रहा। एक और ने नफल पढ़े, वो अल्लाह के नूर को तकता रहा। एक और ने नफल पढ़े, वो उसका ध्यान अर्श तक जा पहुँचा। एक और का ध्यान ला मकान तक जा पहुंचा। एक और का ध्यान बारगाह समदियत में जा पहुंचा। अब वही नफल 2 नेकी वो शेख अकबर ने भी किए, वो 2 नफल आपने भी पढ़े थे, वो हुजूर गौसुल आज़म ने भी पढ़े, वो 2 नफल आपने भी पढ़े, वो हज़रत दाता गंजबख्श ने भी 2 ही नफल पढ़े, आपने भी 2 नफल पढ़े, जुनैद बगदादी ने भी नफल 2 ही पढ़े, मगर जुनैद बगदादी के 2 नफलों के अंदर क्या कुछ हो गया और कहाँ तक जा पहुँचे, वो उसकी नेकी की हम माहियत हकीकत और हो गई, आपके 2 नफलों की माहियत और रही उसकी नेकी। अब कुरान मजीद कह रहा है हर शख्स जो एक नेकी करता है उसको उसकी नेकी के मुताबिक 10 गुना मिलता है। तो जुनैद बगदादी ने जो नेकी की अमल किया, ये तो मैंने 2 नफलों की मिसाल दी ना, इसको आप हजारों लाखों नेकियों पर फैला दें, लाखों नेकियों पर फैला दें। एक शख्स ने किसी की मदद की और मदद की तो उसको सारी जिंदगी मदद करना भी याद रहा, ये भी नेकी है, अल्लाह उसको 10 गुना अजर देगा। उसको 10 रुपए उसने खर्च किए किसी गरीब पर तो 100 रुपए का अजर हुआ, 100 खर्च किए 1000 का हो गया, 1000 खर्च किए 10000 का हो गया, मगर उसको याद रहा कि कभी मेरा वक्त आया तो उसको फिर जहन में आएगा, अब मेरा वक्त आया है, मैंने भी इसकी मदद की थी मगर इसने तो भूल के पूछा ही नहीं, अब ये उसकी नेकी अपने आप आईने में आ गई। और एक है उसने की और भूल गया, अपना वक्त आया तो उसको पता है मैंने की थी मदद मगर वो ध्यान में नहीं लाता, ये दूसरा दर्जा। एक तीसरा भी है वो करके बिल्कुल ही भूल गया कि मैंने कभी की थी ही या नहीं इसके साथ नेकी, बिल्कुल ही भूल गया, कोई अल्लाह की रज़ा के लिए करता है, कोई किसी और नीयत के लिए। तो नीयत हर नेकी के अमल का दर्जा बुलंद करती चली जाती है, इसलिए आकर इस्लाम ने फरमाया नीयतुल मोमिन खैरुम मिन अमलिही, मोमिन की नीयत उसके अमल से बहुत ज़्यादा बेहतर होती है।
मोमिन की नीयत उसके अमल से बेहतर होती है, चूँकि इन्नमल अमाल बिन्नियात, अमाल का दारो मदार नीयतों पर है। नीयत अमल को यहाँ नीचे भी गिरा देती है, नीयत अमल को ऊपर भी उठा देती है, नीयत अमल को आसमान पर भी पहुँचा देती है, नीयत अमल को अर्श और वराय अर्श भी पहुँचा देती है, और नीयत उसी अमल को अल्लाह की बारगाह में भी पहुँचा देती है। इसलिए तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरे जो सहाबा हैं वो अगर एक रत्ती बराबर भी खर्च करते हैं ना, सोना थोड़ा सा भी सोना खर्च करते हैं, तो उनको बाद के ज़माने के लोगों के खर्च किए हुए के हिसाब से उहद के पहाड़ के बराबर खर्च करने का अजर मिलता है। खर्च एक एक माशा करते हैं सोना अल्लाह की राह में खैरात, मगर उनकी नीयत में इखलास इतना होता है, नीयत इतनी खालिस होती है कि वो जैसे एटम होता है ना, एटम तो उससे बम बन जाता है, तो पत्थर का भी एक उतना ही ज़र्रा होता है तो उससे तो कुछ नहीं बनता, लोहे का भी एक ज़र्रा होता है उससे कुछ नहीं बनता, तो एटम उस लोहे के पत्थर के टुकड़े से कोई बड़ी चीज़ तो नहीं है, मगर वो खालिस होते होते होते, उसकी तजरीद होते होते, इख्तखलीस होते होते, उसका सफ़ा तज़किया होते होते, वो जब एटम के मर्तबे पे पहुंचता है तो बम बन जाता, दुनिया को हिला देता है। इस तरह नेकी अगर इतनी खालिस और ताकतवर होती चली जाए तो वो सूरज की तरह रोशन हो जाती है, कईयों की बादलों की तरह रहती है, कईयों की ज़मीन की तरह रहती है, कईयों की अंधेरी सी रहती है, नीयत किसों को तारीख रात बना देती है, किसी की नीयत उसके अमल को चौदहवीं रात की तरह रोशन कर देती है, किसी की नेकी की नीयत उसको सूरज की तरह कर देती है, किसी की नेकी अर्श के साथ मिला देती है। तो अल्लाह पाक ने फरमाया जो शख्स भी एक नेकी करेगा उसको उसकी नेकी के हिसाब से 10 गुना दिया जाएगा। अब किसी को तो वाकई 10 गुना मिलता है, किसी को उसकी नेकी ही इतनी आला बन गई थी, नीयत ने इतना ऊंचा कर दिया था, अल्लाह वालों का, साहिबान तकवा का, साहिबान विलायत का, साहिबान कुर्बत का, साहिबान रज़ा का, जिनके पर्दे उठ गए, जो सिर्फ़ मौला के लिए जीते हैं, ना जन्नत के लिए ना किसी और चीज़ के लिए, उनकी नेकी कहीं ऊपर चली जाती है। तो उसकी नेकी ही देखने में एक थी 2 रकत की, मगर वो 20,000 के बराबर थी, और उसको जब 10 गुना मिला तो उसका 2 लाख बन गया। और किसी अल्लाह वाले के 2 नफल ही थे, एक नेकी थी 2 नफल थे, मगर वो ऑलरेडी 2 नफल 2 लाख के बराबर थे, उसकी नियत ने उनको इतना ऊंचा कर दिया था, बुलंद कर दिया था। वो जब 10 से मल्टीप्लाई हुई, आयत वही रही, उसूल वही रहा, मल्टीप्लिकेशन का फार्मूला वही रहा, मगर उसकी नीयत खुद ताकत के साथ अपनी नीयत ने उस अमल को 1-2 रकत की नफल को 2 लाख और के बराबर कर दिया था। वो जब 10 गुना मिला तो उसका 20 लाख हो गया, लाख वाले का 10 लाख हो गया, जो एक ही रही उसका 10 गुना हो गया। तो ये वो हदीस थी। तो वो इस तरह इस आयत करीमा और हदीस नबवी में यानी तत्बीक हो गई। तो हज़रत उस्मान अन्नादी ने कहा कि मैं ये हदीस सुनी कि उन्होंने कहा कि एक नेकी अल्लाह पाक इसको बढ़ाकर 10 लाख के बराबर कर देता है। इन्नल हसनाता तुदाअफु अल्फ अल्फ हसना, बढ़ाकर 10 लाख 1 मिलियन नेकियों के बराबर उसका अजर कर दिया जाता है। तो मैं हैरान हुआ तो मैं चल पड़ा। वो हज़रत अबू उस्मान अन्नादी कहते हैं कि मैंने पता किया कि उस साल अबू हुरैरा है कहाँ, तो पता चला वो हज पर मक्का मजमा गए हुए हज करने। कहते हैं मेरा हज करने का इरादा नहीं था, ये मैं आपको तलब इल्म की नीयत से सफ़र करने की अहमियत बयान कर रहा हूँ और इस पर आज की नशिस्त ख़त्म कर रहा हूँ। कहते हैं फहजज तो ज़ालिक अलआम वलम अकुन उरीदुल हज, मैंने उस साल जाके हज किया हालांकि हज करने का मेरा इरादा नहीं था, मैं जो हज करने गया सिर्फ इल्ला लिलिकाही फी हाज़ल हदीस, सिर्फ एक हदीस से नबवी को लेने के लिए हज़रत अबू हुरैरा से मिलना चाहता था और इस हदीस को सुनना चाहता था, समझना चाहता था, इस एक हदीस का इल्म लेने के लिए मैं हज करने गया, हज की नीयत से नहीं, हदीस की नीयत से गया, इल्म की नीयत से गया। फाते ही तो अबा हुरैरा, तो मैं हज़रत अबू हुरैरा के पास पहुँचा और मैंने जाके कहा बाला गनी अन का हदीसन, ए अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला नो आपकी वसातत से मुझ तक एक हदीस पहुंची है, मैं चाहता था आपसे बराह रास्त सुनूं और समझूं कि ये कैसे है। ये 10 लाख नेकियों का अजर एक नेकी के इवज कैसे बन गया, तो ये समझने के लिए, हदीस लेने और समझने के लिए आपके पास आया हूँ। फहजतुल आमा वलम अकुन उरीदुल हज इल्ला लिकाएक, कि मैं हज नहीं करना चाहता था
इस साल, मगर मैं आया हूँ हज पर, सिर्फ ये कर लिया है हज मगर आया इस हदीस की नियत से हूँ। तो सुना है कि आप ये कहते हैं। इस पर हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला ने जवाब दिया कि अबू उस्मान नहदी, तुमने थोड़ा सुना है। मैं इससे अजीब तर बात बताता हूँ, मैंने नहीं कहा 10 लाख, तुमने सुना है कि एक नेकी के इवज़ में अल्लाह 10 लाख नेकियों का अजर देता है, मैंने नहीं कहा। ये बताने वाले को मुगालता हुआ, अच्छा किया मेरे पास आ गए। मैंने कहा है कि एक नेकी के इवज़ अल्लाह पाक बढ़ाकर 20 लाख का अजर कर देता है। इन्नल्लाहा लयुदाइफुल हसना अल्फ़ै अल्फ़ हसना, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक नेकी का अजर बढ़ाकर 20 लाख के बराबर कर देता है। 2000 को ज़रब 1000 से दे तो 20 लाख ही बनता है ना, 20 लाख के बराबर अजर कर देता है अल्लाह पाक, मैंने ये कहा है। अब आपने समझा किस तरह। फिर अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला ने आगे जवाब दिया कि जवाब ये है कि अल्लाह पाक ने फरमाया मन ज़ल्लज़ी युक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसना, कौन है जो अल्लाह को कर्ज हसना देना चाहे, जो अल्लाह को किसी गरीब की मदद करे, कोई नेकी करे, भलाई करे, किसी से कर्ज हसन दे। अब 20 लाख कैसे बनते हैं, मैंने तो आपको शरह पहले कर दी थी, शरह कर दी थी। अब सीदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला ने उन्हें शरह की कुरान मजीद से, वो भी बता रहा हूँ, वो अलग बात थी, वो दरअसल उसका उसकी रूह थी। अब वो इससे समझ सकते हैं आप। आपने फरमाया अल्लाह पाक का इरशाद है, जो अल्लाह को कर्ज दे, है कोई जो अल्लाह को कर्ज दे, फयुदाइफहु लहु अदआफन कसीरा, तो अल्लाह ताला उसके कर्ज को बेहिसाब कितने गुना बढ़ा देता है, कितने गुना बढ़ा देता है। और वो फरमाते हैं अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कि अल्लाह पाक ने नेकी का अजर बढ़ाने में अदआफन कसीरा का लफ्ज इस्तेमाल किया, बेहद्दो हिसाब कसीर कर देता है, बढ़ाता चला जाता है अनलिमिटेड। और फरमाया कि दूसरी तरफ दुनिया को अल्लाह पाक ने फरमाया फमल हयात दुनिया फिल आखिरत इल्ला कलील, कि आखिरत के मुकाबले में जब आखिरत में पहुंचेंगे तो दुनिया ऐसी छोटी सी कलील शय नजर आएगी। तो फरमाया अल्लाह ताला पूरी दुनिया को आखिरत के मुकाबले में इतना कलील चीज फरमा रहा है, वो आखिरत के मुकाबले में सारी दुनिया कलील है। और नेकी का अजर अल्लाह पाक अदआफन कसीरा बेहिसाब कसीर फरमा रहा है। तो इससे आप अंदाजा कर लें कि नेकी का अजर बढ़ाते बढ़ाते अल्लाह पाक ने जब अदआफन कसीरा कहा तो वो उससे मुराद कितना बढ़ाना होगा। फिर आपने इब्न अबी हातिम ने रिवायत किया एक और अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से, फरमाया कि कुरान मजीद में इरशाद फरमाया गया, अल्लाह पाक ने फरमाया है مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم। जो लोग अल्लाह की राह में अपना माल खर्च करते हैं, नेकी की बात हो रही है, सदका की खैरात की माल खर्च करते हैं, उनकी मिसाल उस एक दाने किसी है, दाने किसी जिससे 7 बालियाँ उगती हैं, एक दाना उससे 7 अलग अलग बालियां उगती। और फिर फरमाया कमासल हब्बा अम्बतत सब आसनाबिला फी कुल सुम्बुलतिम में अतु हब्बा, और 7 बालियां होगी और हर एक बाली में फिर आगे 100 दाने हुए, हर एक बाली में 100 दाने हुए, तो 7 बालियों में हर एक दाने में 100 बालियाँ, हर एक बाली में 100 दाने, तो इसका मतलब है 700 गुना अजर हो गया, एक नेकी का अजर 700 गुना हो गया। तो किसी को ठीक है 10 गुना ही मिला, किसी को 70 गुना ही मिला, किसी को 100 गुना ही मिला, मगर किसी को 700 गुना मिला, ये कुरान कह रहा है 700 गुना मिला। और बात ख़त्म नहीं हुई, और फरमाया वल्लाहु युदाइफु लिमन यशा, और फिर ऐसे भी हैं जिनके लिए अल्लाह ताला जितना चाहता है इजाफा फरमा देता है, और जितना चाहता है जिसके लिए इजाफा फरमा देता है उसकी अल्लाह पाक ने कोई लिमिट नहीं फरमाई। क्यों? आगे फरमाया तीसरे दर्जे में वल्लाहु वासिउन अलीम, अल्लाह बड़ी वसअत वाला है। अब अल्लाह जितना चाहता है जिसके लिए इजाफा फरमा देता है, इसका भी तसव्वुर कर लें। और फिर फरमाया वासिउन अलीम, बड़ी वसअत वाला है, अल्लाह की वसअत का भी तसव्वुर कर लें।
इसका मतलब यह है कि जब अल्लाह पाक ने इसके इजाफे का जिक्र किया, सात बालियों का जिक्र किया, हर बाली में 100 दाने का जिक्र किया, फिर उसमें इजाफे का जिक्र किया और फिर अपनी वसअत का जिक्र किया, जब इन आयत करीमा के इन वादों को आप जमा करेंगे तो आप अंदाज़ा कर लेंगे कि एक नेकी का इवज किस तरह 20 लाख तक पहुँचता है। और फिर अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला ने रिवायत करते हैं जो मैंने जब ये आयत उतरी कि अल्लाह पाक 700 गुना अता करता है, तो आका अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, रब्बे ज़िद उम्मती, मेरे मौला मेरी उम्मत के लिए अजर और बढ़ा दे, मेरी उम्मत के लिए अजर और बढ़ा दे। इस पर वो अगली आयत उतरी जिसमें फरमाया कि अल्लाह पाक अदाफन कसीरा, बेहिसाब बढ़ा देता है अजर। आका अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, रब्बे ज़िद उम्मती, मेरे मौला मेरी उम्मत के लिए अजर और बढ़ा दें। फिर अल्लाह पाक ने सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 10 उतारी और फरमाया, इन्नमा युवफ़्साबिरूना अजरहुम बग़ैर हिसाब, मेरे महबूब अगर आपकी दुआ है तो जो सब्र करेंगे, नेकी करेंगे इखलास पर अल्लाह की रज़ा के लिए, सब्र करेंगे, तकवा करेंगे और अमल को जारी रखेंगे, रोकेंगे नहीं, उनको अजरहुम बग़ैर हिसाब, फिर मैं उनको इतना अजर दूंगा कि वो लिखने पढ़ने में ही नहीं आएगा, मल्टीप्लाई करने में नहीं आएगा, ज़रब तकसीम में नहीं आएगा। सो 10 गुना भी ना रहा, 100 गुना भी ना रहा, 700 गुना भी ना रहा, 1000 गुना भी ना रहा, 10 लाख गुना भी ना रहा, 20 लाख गुना भी ना रहा, अजरहुम बग़ैर हिसाब, हिसाब ही नहीं रहेगा, लिखने पढ़ने में नहीं आएगा, लोगों के कलम रुक जाएंगे, हिसाब रुक जाएंगे, मैथमेटिक्स ख़त्म हो जाएगा, उनका अजर इतना बढ़ जाएगा। और ये कैसे बढ़ेगा? नीयत जितनी जितनी खालिस होती चली जाएगी। हमारी ख़राबी ये है, हम नेकियां बहुत करते हैं, मिशन की खिदमत कर रहे हैं, दीन की खिदमत करते हैं, मगर जब दीन की खिदमत में, नेकी की खिदमत में, उम्मत की खिदमत में, दीन के फ़रोग में, तंजीम के काम में, तहरीक के काम में, आमाल सालिया में, मसाजिद की तामीर में, इदारों के क़याम में, सारी नेकियों, लोगों के साथ भलाई में, जब नेकियों में हम नियतों को खल्त मल्त कर देते हैं, उसका इवज़ मांगते हैं, उसके बदले में ओहदा मांगते हैं, उसके बदले में स्टेटस मांगते हैं, इज़्ज़त मांगते हैं, बदले में गाड़ियाँ अच्छी मांगते हैं, सहूलतें मांगते हैं, एक दूसरे का अच्छा रिस्पॉन्स मांगते हैं, ऊँचा मरतबा मांगते हैं, जब ये खल्त मल्त करते हैं, पाक में पलीद शामिल होता चला जाता है, तो नियत खालिस नहीं रहती, तो अजर नीचे रह जाते हैं। अगर ये सारी पलीद चीजें निकाल दें, फिर गर्दो गुबार भी निकाल दें, झाड़ फूंक भी निकाल दें और गैर की हवा ही निकाल दें, और नियत खालिस से खालिस्तर, खालिस्तर से खालिस्तर, सिर्फ अल्लाह के साथ जाके जुड़ जाए और अल्लाह की रजा के सिवा कुछ भी ना तलब में रखें, ना चाहत में रखें, ना ख्वाहिश में रखें, ना अजर में कोई गुमान करें, तो नियत जब इतनी ऊंची होती चली जाए तो अजर भी बग़ैर हिसाब तक बढ़ता चला जाता है। तो बंदा 2 नफल पढ़ के 20 लाख नफलों का सवाब लेता है, उसके नामे अमाल में 20 लाख लिखा जाएगा। ये तो आका अलैहिस्सलाम ने वादा फरमा दिया अदद गिन कर, और अल्लाह ने ऊपर फरमा दिया अजरहुम बग़ैर हिसाब, 20 लाख नेकियाँ एक नेकी के इवज नामे अमाल में लिखा जाना, ये तो एक बात है मेरे हबीब आपकी उम्मत के लिए कर दिया कि किसी की नेकी अगर अर्श से आगे मेरी बारगाह तक पहुँच जाए तो हिसाब से भी बाहर निकल जाएगा। आज आपको आज ये नुक्ता समझाया है, इसको जारी रखें हमेशा, और अपने और लोगों को इन्वॉल्व करें इस काम में और मेहनत पर तवज्जो दें, और बग़ैर किसी दुनियावी अजर उजरत और दुनियावी मुख्तलिफ चीज़ों की रिकॉग्निशन के सिर्फ अल्लाह के लिए करें। इससे आप सर बुलंद होंगे, मिशन सर बुलंद होगा, अल्लाह का दीन सर बुलंद होगा, आका अलैहिस्सलाम की उम्मत सर बुलंद होगी, और अल्लाह पाक की बारगाह से फिर बग़ैर हिसाब के अजर अता होगा। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु वमा अलैना इल्लल बलाग। शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें।